हे गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने गेम के अंदर किसी भी कार के ऊपर जय श्री राम या हिंदू कैसे लिखवा सकते हो। जैसा कि गाइस इस इमेज में आप लोग देख सकते हो, मैंने कार के ऊपर हिंदू लिखवा रखा है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूँ, 1A to Z जानकारी देने वाला हूँ कि आप लोग अपने गेम के अंदर हिंदू किसी भी कार पर कैसे लिखवा सकते हो। तो गाइस आपको करना क्या है, किसी एक कार को स्पॉन कर लेना। तो चलिए मैं गाइस स्कॉर्पियो को ही स्पॉन कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने स्कॉर्पियो को ही लिखवाया था और मैं आपको बता दूंगा। तो स्कॉर्पियो का चीट कोड है गाइस 333। जैसे ही आप डायल करते हो तो आपको सामने देखने को मिल जाएगी स्कॉर्पियो। अब आपको क्या करना है, इस स्कॉर्पियो का कलर गाइस ब्लैक कर देना है। तो चलिए मैं ब्लैक कर देता हूँ कलर, ये कर दिया मैंने ब्लैक। और अब स्कॉर्पियो में अंदर आपको बैठ जाना है गाइस। सिंपली जैसा जैसा मैं कर रहा हूँ आपको वैसा वैसा फॉलो करना है, तभी आप इस कार के ऊपर हिंदू या जय श्री राम को लिखवा सकते हो गाइस। अब इस स्कॉर्पियो कार को आपको अपने घर के अंदर लेके जाना है, कुछ इस तरीके से मैं लेके जा रहा हूँ। इस स्कॉर्पियो कार को इस तरीके से घर के ऊपर लेने के बाद, मतलब घर के अंदर ले जाने के बाद, कुछ इस तरीके से आपको अंदर ले जाना होगा गाइस। जैसा जैसे मैं प्रोसेस कर रहा हूँ आपको वैसा ही करना होगा, तब आप अपनी कार के ऊपर जय श्री राम या हिंदू लिखवा सकते हो। तो गाइस कुछ इस प्रोसेस से आपको करना है, और आपको अपनी स्कॉर्पियो को इस तरीके से लगा के उतर जाना है। स्कॉर्पियो से उतरने के बाद गाइस अब आपको क्या करना है, RGS टूल में जाना है और यहाँ पर गाइस आपको लिख देना है सिंपली जो आप लिखवाना चाहते हो। जैसे मैं हिंदू लिखवाना चाहता हूँ, हिंदू लिख देना है और आपको कर देना है क्लिक। तो गाइस कार के पीछे हिंदू लिख चुका है, तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि गाइस आप लोग लाइव देख सकते हो, हमारी कार पर पीछे हिंदू लिख चुका है। और कुछ इसी प्रोसेस से आप भी अपनी कार पर हिंदू या जय श्री राम लिखवा सकते हो। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद, वंदे मातरम।